इंडियन नेवी डेंस एक्ट इज ऑफ 1870 एंड टुडे वी आर ऑन दी बर्डन ऑफ प्रूफ. ड्यूरिंग माई लेक्चर्स ऑन ओवरव्यू ऑफ सीपीसी एंड ऑन सीआरपीसी आई एक्सप्लेन दैट द मेन जॉब ऑफ द कोर्स आर ट्रायल एंड ट्रायल मीन्स प्रूविंग ऑफ द केस बाय द पर्सन हु असर्ट्स और हु क्लेम्स पर्टिकुलर राइट और हु क्लेम्स टू बी ए पर्सन चार्ज ऑफ एनी ऑफेंस. इन सिविल ट्रायल इन सिविल केसेज वी हैव टू पार्टीज ऑफ सूट प्लेंटिफ एंड डिपेंडेंट. Plaintiff claims some cause of action and defendant denies. If he asserts and admits, then there is no problem. Judgment would be on admission. But if he denies, no, I have not done this. I gave you an example. That A claims that 3 lakhs of rupees have been taken from him as a loan and not paid. But B denies that no. Either he says that I have not taken or he says that I have paid and there is no claim left. Similarly, there may be a claim of A, the plaintiff, that this is my property and B is in possession and B claims that he is not the owner. When some facts are disputed in civil trial, civil cases, by way of civil suit, some pleadings in the form of plaint are there, and some counter pleadings in the form of WS, written statement, are there from the central defendant. From these facts, its counterclaim, WS counterclaim, is called replication also. Replication is a part of plaint. As per the Sutton law. Certain facts which have been denied or disputed on which issues are plaint. Issues are framed on the basis of pleadings. A says, this is my property and I want possession. B says, no, it is not his property and he cannot claim ownership because he is not the owner. Right? Whatever party A says, the burden of proof on the issue framed on his pleadings is placed on him. Suppose A says, one issue is that A says, I am the owner of the property. Whether A is the owner of property, burden would be on whom? On the person who says, I am the owner of the property in the pleadings. So we will write, onus of proof is on the plaintiff. OPP. Right? B says, no, he is not the owner. But he is not to prove this. Because negative of anything that is being asserted by one has to be proved by the person who asserts it. Denial is not to be proved. This is what evidence act says of burden of proof.
Who asserts will prove. Who denies will not prove. Okay. A says, I am the owner of the property. B is in the possession. B says, he is not the owner of the property. But B is not to prove that he is not the owner. A is to prove that he is the owner. So, burden of proof lies only on the party who asserts. This is 101. Simple section on burden. कभी कभी लड़ाई होती है नॉर्मल गली में या कहीं भी किसी घर में, और वो ये कहता है कोई भी बंदा लड़ाई में, आप ऐसा क्यों कह रहे हैं, आपके पास कोई सबूत है? दूसरा कहता है, तेरे पास सबूत है, तू प्रूव कर दे। चलो मेरे पास नहीं है, तेरे पास है। तो हमारे दिमाग में कभी कभी आता है कि चलो मेरे पास नहीं है सबूत, है ये प्रूव कर देगा, ये सबूत दे देगा। नहीं, ऐसा नहीं है। ट्रायल में, वेदर इट इज ए सिविल सूट और इट इज ए क्रिमिनल ट्रायल, जो कह रहा है, असर्ट कर रहा है, ही हैज टू प्रूव। सो देयर मे बी सम कंफ्यूजन अबाउट क्लेमिंग। Now you may say that B says he is not the owner, that is also asserting, that is not assertion, that is denial. Okay, so you have to be clear on this, that who asserts and who denies, right? हम आपको एक section इसमें जब proceed करेंगे तो आपको बताएंगे कि कब burden shift हो जाएगा on the person who says that he is not the owner. I will explain that. So general rule is proof on the burden of proof is on the person who asserts. Asserts means positive affirmation of particular fact. And for what he has to prove? Existence of that fact regarding fact and issue on the basis of which he claims judgment. So we have to be very clear in the language of the Evidence Act. What is being prescribed under section 101? A person who claims a judgment in his favor regarding existence of certain facts asserts certain facts and he has to burden is on him. Let me read it again because 101 is very important. On this mains par jarur question aata and you have to know how to write the answer. Because agar hum likhte hain, very simple, burden on whom the burden of proof is, aap likhoge who asserts will have the burden of proof. That is not. Complete section has to be understood. Right? Whoever desires any court to give judgment as to any legal right or liability dependent on certain existence of certain facts which he asserts must prove such. Section is very clear that if A claims, plaintiff claims कि मुझे जजमेंट मेरे फेवर में मिले किसी पर्टिकुलर फैक्ट्स पर, दैट आई एम द ओनर ऑफ द प्रॉपर्टी, ही हैज टू प्रूव सच एग्जिस्टेंस ऑफ दैट। क्रिमिनल ट्रायल में सिविल में प्लेंटिफ यहां क्लेम करता है और प्रूव करता है ओनर उसके ऊपर है। बी सेज, डिफेंडेंट सेज, द सूट इज बार्ड बाय टाइम। ओके, हाउएवर अभी रिसेंट जजमेंट में लॉ ऑफ लिमिटेशन, वैसे तो लॉ ऑफ लिमिटेशन और प्ली ऑफ बार्ड बाय लिमिटेशन इज ए क्वेश्चन ऑफ मिक्स्ड क्वेश्चन ऑफ लॉ एंड फैक्ट्स, सो इट हैज टू बी प्रूव्ड बाय वे ऑफ एविडेंस बाय द पार्टी हु इज क्लेमिंग। डिपेंडेंट सेज सूट इज बार्ड बाय लिमिटेशन, तीन साल पहले की बात बता रहा है, नवंबर में कह रहा है 2018 में मेरे से लिया था, 19 में लिया था मेरे से पैसा, ऐसी बात नहीं है, 18 की बात है, कोरोना से पहले की, राइट? तो अगर वो कहता है बार्ड बाय लिमिटेशन और समथिंग एल्स बार्ड बाय लिमिटेशन, ही हैज टू प्रूव बार्ड बाय लिमिटेशन। ओके, सेकेंड इशू वुड बी whether suit is barred by limitation
burden is on defendant, OPD. Okay, onus of proof is on the defendant. Now we come to the criminal trial. In criminal trial, because all offenses are offenses against the state, so we will have state versus A, accused. Okay, state claims certain charges for certain offenses. A says pleaded not guilty. Disputed facts. Here it was claim of certain right and denial of that right by other party. So we get disputed facts and then issues are claimed. We decide on the basis of pleadings who is pleading what and who is denying what. Denial is not to be proved. You have to be very clear on this aspect. आपने देखा होगा कभी कभी, मैं फाइल दिखाऊंगी आपको जब हम डिटेल में इसको करेंगे. प्लीडिंग्स आर आई एम सो एंड सो दिस इज माय प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी सिचुएटेड देयर, आई एम द ओनर ऑफ द प्रॉपर्टी. डब्ल्यू एस इज इट इज डिनाइड दैट ही इज द ओनर ऑफ द. सो सारी प्लीडिंग्स को इधर यू हैव टू डिनाई और यू हैव टू एडमिट. इफ एडमिटेड 12-6 judgment on admission. If denied, facts would be decided and claim and right on which the judgment is to be passed, the onus would be proved placed on the party who accepts. This was limitation. So limitation plea was taken. Recently Supreme Court, Honorable Supreme Court has settled one point that if law of limitation is purely question of law, then no need of trial of civil suit. It has to be put as preliminary question of law, preliminary question, and then it is, this suit would be disposed of in terms of decision on that issue, preliminary issue. So issues sometimes are framed on the preliminary basis. And if it is a preliminary issue, then it has to be decided after hearing because no evidence is required. If it is a question, mixed question of law and fact, then you have to go by way of evidence. Fact means to prove. Evidence Act says what is to be proved? Facts, not the law. If it is a pure question of law, then hear it and decide it. No question of going for. So, recently, the Honorable Supreme Court has said, if question of limitation or even jurisdiction are purely question of law, then preliminary issues would be framed, would be heard, and would be disposed of. No need of delaying the matter. Okay? Now we are going for the criminal trial. Certain charges are framed for certain offenses. A says, accused says, pleaded not guilty. Named trial. You will find I will show you the real files, real judicial files, where charges in the prescribed format in CRPC, already given the format, are framed. Question is asked whether you plead guilty. First question is whether you have understood the charges. When he says, okay, I have understood the charges, then next question is whether you plead guilty or not. Plead guilty, I told you earlier, when I had given you overview of the criminal procedure thing. Case would be disposed of on his plea of guilt. But if he does not plead guilty, then it goes for disputed facts.
State says he has done it. He says I have not done it. Or I have other defenses. Then trial. Ab now, criminal trial and civil trial may prove ki degree thodi different hai. Though both are governed by law of evidence. Madam Kanika pointed it out yesterday, a day before yesterday, that in civil trial, civil cases, the law of evidence is slightly different, and in criminal trial, law of evidence is slightly different on the point for proving the case. In criminal trial, proof of guilt should be beyond reasonable doubt. BRD. Beyond reasonable doubt. It is an adversary system that has been created by the patients. That one party asserts something, alleges something, the other party is to defend. The state who asserts, that asserts, should prove the charges beyond reasonable doubt. Means there should not be any doubt beyond reasonable doubt. Come, matlab bata. Hum bahut samay se sunte aa rahe hain beyond reasonable doubt. Beyond reasonable doubt ka matlab ye hai. In all probabilities of facts established on record, in all probabilities of facts, जितने भी facts prove हुए हैं उसमें in all probabilities, आप इधर से जाओ या इधर से जाओ, all probabilities should lead to one and only one conclusion, that he has committed that offence, right? One probability. एक फैक्ट पर पांच प्रोबेबिलिटीज हो सकती है. प्रोबेबिलिटी पता है किसी को? मैथ से कौन है? मैथ्स की स्टडी जिसमें मतलब जो थोड़ा आगे ग्रेजुएशन तक की है, नन. सो आई एम पोस्ट ग्रेजुएट इन मैथमेटिक्स, तो मैं आपको प्रोबेबिलिटी बता. लॉ में जनरली नोबडी गोज टू अंडरस्टैंड दैट प्रॉब्लम. एक चीज के होने की प्रोबेबिलिटी 1 to 100 हो सकती है. शायद ये हो जाए. प्रोबेबिलिटी मीन संभावना. नहीं ये तो होगा ही. अरे भाई होगा क्या, पक्का होगा. एक बंदा बोलेगा 100% है, ठीक है, शायद, परहैप्स, से पक्का, डेफिनेट. प्रोबेबिलिटी चार्ट इज 1/100, 2/100, 98/100, 100/100. एक परसेंट चांस है, 2% चांस है, 10% चांस है. आप आम भाषा में बोलते, मैथमेटिकली इस ढंग से प्रोबेबिलिटी डिसाइडेड. अगर एक चीज के होने की 10 संभावनाएं हैं तो कितनी डिग्री तक उसकी होने की चांसेस हैं, चांसेस, राइट? तो अगर एक बार होने के चांस हैं तो 1/10, दो बार होने के चांस हैं तो 2/10, अगर 10 बार है तो 10/10, अगर 50/100 है तो आधी प्रोबेबिलिटी. हाँ,
बियॉन्ड रीजनेबल डाउट का मतलब यह है इन ऑल प्रोबेबिलिटीज 100% दैट फैक्ट हैज बीन स्पॉट पर मौजूद था या नहीं था, जैसे भी हमने फैक्ट्स लिए उसने मर्डर किया है, इन ऑल प्रोबेबिलिटीज ऑल फैक्ट्स गोज टू वन एंड ओनली कंक्लूजन, वन एंड ओनली कंक्लूजन दैट ही हैज कमिटेड द क्राइम. बियॉन्ड रीजनेबल डाउट. एक और प्रिंसिपल है, इनोसेंस इज टू बी रिज्यूम्ड इन फेवर ऑफ द अक्यूज्ड अंटिल प्रूव्ड बियॉन्ड रीजनेबल डाउट. 99 अक्यूज मे बी एक्यूटेड बट वन इनोसेंट मे नॉट बी कन्विक्टेड. इसे कहते हैं प्रिंसिपल्स ऑफ रीजनेबल प्रूडेंस, जो कनिका मैम ने जिक्र किया था. राइट, एज ए प्रूडेंट मैन हमें ये लगना चाहिए यस ही हैज डन इट, तो टेस्ट ऑफ प्रूडेंसी टेक इट टू दी प्रोबेबिलिटीज एंड इन ऑल प्रोबेबिलिटीज व्हेन वी यूज टू राइट द जजमेंट लास्ट में वी यूज टू राइट इन ऑल प्रोबेबिलिटीज द प्रोसिक्यूशन हैज प्रूव्ड ओनली वन हाइपोथेसिस दैट इन ऑल सर्कमस्टांसिस एंड इन गिवन फैक्ट्स द फैक्ट्स लीड टू वन एंड ओनली कंक्लूजन दैट मिस्टर ए हैड कमिटेड सच एंड सच. राइट, अब हम जाते हैं सिविल का. सिविल में व्हाट वी राइट इन द जजमेंट, इन ऑल प्रीपोंडरेंस ऑफ द प्रोबेबिलिटीज, द वर्ड इज प्रीपोंडरेंस ऑफ द प्रोबेबिलिटीज. द फैक्ट्स आर एस्टैब्लिश्ड बाय प्लेंटी. प्रीपोंडरेंस जहां जाता है, हमें ऐसा लगता है इन सारे के सारे फैक्ट्स पर कि ये सही कह रहा है कि ये ऑर्डर है. ओके, बियॉन्ड रीजनेबल डाउट का क्वेश्चन नहीं है. दैट इज वाई सिविल एंड क्रिमिनल के प्रूफ में थोड़ा फर्क. लेट मी रीड वन. कलीराम वर्सेस स्टेट ऑफ हिमाचल प्रदेश, उसमें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने सेटल किया था, एन अक्यूज इज प्रिज्यूम्ड इनोसेंट अंटिल प्रूवम गिल्टी, बर्डन लाइज ऑन द प्रोसिक्यूशन टू रिवर्ट इट बाय एविडेंस बियॉन्ड रीजनेबल डाउट, दिस बर्डन नेवर शिफ्ट्स सब्जेक्ट टू एक्सेप्शन. किन एक्सेप्शंस में ये शिफ्ट करेगा वो भी हम बताएंगे. मैंने आपको जब ओवरव्यू दिया था तब मैंने ये कहा था ए कमिटेड मर्डर Leo Pahlavi is being addressed in section 103. मैं पहले 102 पढ़ूंगी तो आपको पता चलेगा कि मैंने क्रिमिनल और सिविल प्रोसीडिंग्स में एविडेंस के बर्डन को प्रूव करने में डिफरेंस क्यों बताया.
See, 102 says, on whom burden of proof lies? The burden of proof in a suit or proceedings lies on that person who would fail if no evidence at all were given on either side. वहां क्या है? Who asserts will prove? But here, in a suit, अगर A पर OPP डाल रखा है plaintiff पर, एंड वो एविडेंस नहीं ला पाता है और वो उस इशू को प्रूव करने में फेल हो जाता है, देन सूट विल गो अगेंस्ट हिम. वी विल नॉट से सूट विल गो इन फेवर ऑफ डिफेंडेंट, वी विल से सूट इज डिसमिस्ड. बट हियर इन द केस ऑफ क्रिमिनल ट्रायल वी सेज दैट it is proved against, prosecution is able to prove the guilt against Mr. B or the accused beyond reasonable doubt, and then he is to be convicted. Prosecution, if he is not able to prove, then we will say prosecution has failed to prove it beyond reasonable doubt that the accused has committed this offense. ओके, सो 102 कहता है कि अगर आपने प्रोसीडिंग में, किसी प्रोसीडिंग में या सूट में जिस पर बर्डन डाल रखा है और वो पार्टी नहीं ला पाती अपना एविडेंस, मैं कहती हूँ आई एम द ओनर ऑफ द प्रॉपर्टी बट आई एम नॉट एबल टू प्रूव द डॉक्यूमेंट और द ऑक्युलर एविडेंस और बियॉन्ड टू एस्टैब्लिश सच फैक्ट दैट आई एम द ओनर, देन आई विल फेल इन प्रूविंग माई प्ली एंड सूट वुड बी डिसमिस्ड. Okay, so this is the difference. 103 says burden of proof as to particular fact. जैसे मैंने बताया plea होती है, I was not there. वैसे burden of proof किस पर है? Prosecution पर. Prosecution has to prove it, but burden shifts that he was not there because he is pleading, and this is a contradictory fact. A B को मारा है, नेचुरली वहां प्रेजेंट था तभी मारेगा, लेकिन वो कहता मैं वहां था ही नहीं, तो दैट इज ए कॉन्ट्राडिक्टरी फैक्ट एंड दैट इज टेकिंग अवे द कंप्लीट ऑफेंस चार्ज अगेंस्ट हिम. बर्डन शिफ्ट. सी 103 सेज बर्डन ऑफ प्रूफ एज टू एनी पर्टिकुलर फैक्ट लाइज ऑन दैट पर्सन हु विशेज द कोर्ट टू बिलीव in its existence unless it is provided by any law that the proof of that fact shall lie on any particular person. Its illustration says A prosecutes B for theft and wishes the court to believe that B admitted the theft to C. Kanika ma'am ne bataya tha ye baat ki wo facts bhi admissible hain jo C ko इन कनेक्शन और बी बताए गए हैं, इन पर्टिकुलर सीरीज रेलेवेंसी ऑफ फैक्ट में बताए गए हैं, लेकिन ए मस्ट प्रूव द एडमिशन. ये हाँ जी उसने कहा था, उसके सामने एडमिट किया था. बी विशेस द कोर्ट टू बिलीव दैट एट द टाइम इन क्वेश्चन जब थेफ्ट हुआ ही वॉज एल्सवेयर. पहले भाई देन बर्डन शिफ्ट टू द पर्सन हु टेक्स. तो 103 इज एन एक्सेप्शन टू जनरल रूल हु असर्ट्स, क्योंकि उसने उसके कॉन्ट्राडिक्टरी फैक्ट को ला दिया एंड उसको उसे बर्डन शिफ्ट कर दिया. ओके, हम बाकी सारा जितने भी सेक्शंस हैं जनरली एक ही बात को कहते हैं, जो कहेगा उसी को प्रूव करना होगा. 104 कहता है कोई ऐसा एविडेंस है जो अदरवाइज एडमिसिबल नहीं है बट पार्टी प्लीड्स द एडमिसिबिलिटी. एक डॉक्यूमेंट है जो सेकेंडरी है, ओके,
ऑथर नहीं आ सकता, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं आ सकता, दो ही बातें सेकेंडरी करती हैं डॉक्यूमेंट को, डायरेक्ट एविडेंस बाय द ऑथर हु हैड रिटन दैट डॉक्यूमेंट और साइन दैट डॉक्यूमेंट, और द ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नॉट प्रोड्यूस्ड। ठीक है, मैं कहती हूँ मेरे पास फोटो कॉपी है जी, कार्बन कॉपी है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं मिल रहा है जी, खो गया, या जो बंदे ने ये डॉक्यूमेंट लिखा था वो आ ही नहीं सकता, से ए डाइंग डिक्लेरेशन। जिसका स्टेटमेंट है वो मर गया। द पर्सन हु सेज दैट द पर्सन इज डेड, इट इज ए डाइंग डिक्लेरेशन, दिस स्टेटमेंट इज ए डाइंग डिक्लेरेशन। Who claims that the person is dead whose document is this, whose statement is this, burden shifts to that person who says that the person is dead. Okay, otherwise the document is not admissible because statement is of A is not being produced, B comes and says this is a document written by or said by, but if A proves that B is dead and he is not able to be produced, dead or whatever reason. So proof of dying declaration would be admissible only if when the factum of death of the dead, right? Similarly, secondary document है, मैंने photocopy लाया या कार्बन कॉपी लाया ऑफ ए डॉक्यूमेंट, कोई पार्टनरशिप डीड है या कोई एग्रीमेंट है फैमिली सेटलमेंट, और मैं ये कहती हूँ कि इसको एडमिट कर लीजिए, एडमिशन एडमिसिबिलिटी कर लीजिए। आप लोग जब कोर्ट में प्रैक्टिस में कभी जो लोग गए होंगे, एक डॉक्यूमेंट लाते हैं कोर्ट के सामने, कोर्ट कहता है फोटो कॉपी डॉक्यूमेंट भेज दिया ओरिजिनल। जब इश्यूज फ्रेम हो जाते हैं तो इश्यूज फ्रेम होने के बाद, इश्यूज फ्रेम होने से पहले रादर एक स्टेज आती है डॉक्यूमेंट का एडमिशन लेने, बिकॉज और सेक्शन 10 में स्टेटमेंट अबाउट द फैक्ट दैट इज अनदर क्वेरी बाय द कोर्ट फॉर एडमिशन, क्योंकि जो जो फैक्ट एडमिट हो गए, जो जो डॉक्यूमेंट एडमिट हो गए, उस पर क्यों इश्यूज फ्रेम करें, इतना तो कट कर देंगे ना टाइम, क्यों डिले करें। कुछ डॉक्यूमेंट्स ऐसे होते हैं जो एडमिटेड हैं, वो हम उसी वक्त एग्जिबिट कर देते हैं और AX1 करके छोड़ देते हैं, एडमिटेड डॉक्यूमेंट नीड नॉट बी प्रूव, एडमिटेड स्टेटमेंट्स नीड नॉट बी प्रूव, यू हैव सीन दिस, मैडम कनिका क्लियर मेड इट क्लियर। अब कुछ डॉक्यूमेंट हैं जो फोटोकॉपी या कार्बन कॉपी है, तो क्वेश्चन ये उठता है जी इसका एडमिशन डाल का फायदा क्या है, व्हेन ओरिजिनल इज नॉट बीइंग प्रोड्यूस्ड, तो उसमें नीचे लिख दिया जाता है कि इसका ओरिजिनल प्रोड्यूस नहीं हो सकता, लॉस्ट हो गया, डिस्ट्रॉय हो गया, वहां पे आग लगी थी जी, आंधी में उड़ गया, पानी गिर गया उसके ऊपर, ओरिजिनल के ऊपर, इट इज नॉट लेजिबल। ऐसी सिचुएशन में व्हाटएवर प्ली इज टेकन बाय द पार्टी रिगार्डिंग सेकेंडरी एडमिसिबिलिटी ऑफ सेकेंडरी एविडेंस, दैट पार्टी हैज टू प्रूव व्हाट डॉक्यूमेंट इज लॉस्ट, डिस्ट्रॉयड, वैनिश्ड और इज नॉट एबल टू बी नॉट ऑडिबल लेजिबल। ठीक, ये वाला जो चैप्टर है इसके एक एक चीज को बहुत ध्यान से हमें समझना पड़ेगा, बिकॉज सारा ट्रायल इसी पर डिपेंड करता है। और अगर कोई अच्छा एडवोकेट इन चीजों को बहुत बारीकी से कोर्ट के सामने लाता है तो वो क्लाइंट के साथ बहुत जस्टिफिकेशन करते हैं, क्योंकि जो क्लाइंट कहना चाहता है वो क्लियरली प्रूव करवाता है वो कोर्ट। एडवोकेट डज नॉट डू एनीथिंग फ्रॉम हिज पॉकेट और फॉर हिम, ही इज द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पार्टी हु क्लेम्स और असर्ट्स और डिनाइज। सो वी हैव टू बी वेरी क्लियर, ऐसा नहीं है कि चलो भाई एडमिशन डाल होना है आज तो क्या जरूरत है,
मुंशी को भेज दो, किसी जूनियर को भेज दो, काम हो जाएगा। दिस स्टेज इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर दी पर्पज ऑफ प्रूविंग दी फैक्ट्स। जो डॉक्यूमेंट ओरिजिनल होता है उसको एग्जिबिट किया जाता है, और जो ओरिजिनल नहीं होता है उसे मार्क किया जाता है। ये सुना होगा आपने, और कोर्ट में इस बात पर बहुत लड़ाई होती है, ये डॉक्यूमेंट एग्जिबिट होगा कि नहीं होगा, ये मार्क होगा कि नहीं होगा। इसके लिए केस है सुधीर इंजीनियरिंग केस, दैट इज ए सेटल्ड लॉ, एंड आई से इट इज एन एनसाइक्लोपीडिया फॉर एडमिसिबिलिटी ऑफ द एविडेंस इन द कोर्ट ऑफ लॉ। इसको मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि सारे लोग जो भी रियली में सीरियसली करना चाहते हैं वो लोग पूरे केस को पढ़ के आए। मैं इस केस को लेकर कुछ पर्टिकुलर कंसंट्रेशन के साथ कुछ पर्टिकुलर पॉइंट्स से, या मैं एक छोटी सी बात से बताऊंगी, आप लोग जब इसे पढ़ लेंगे देन यू विल कम टू नो द इम्पोर्टेंस ऑफ दिस केस। हैज सेट डाउन ऑल द डिस्प्यूट्स एंड क्लेम्स ऑन द पॉइंट ऑन एग्जीबिशन और मार्किंग ऑफ ए डॉक्यूमेंट। एग्जीबिटिंग ए डॉक्यूमेंट और मार्किंग ए डॉक्यूमेंट डज नॉट मेक द डिफरेंस ऑन द एडमिसिबिलिटी। प्रोडक्शन ऑफ डॉक्यूमेंट, एडमिसिबिलिटी ऑफ डॉक्यूमेंट एंड प्रूफ ऑफ डॉक्यूमेंट, दीज आर थ्री डिफरेंट। एडमिसिबिलिटी ऑफ डॉक्यूमेंट डज नॉट मेक इट प्रूफ, इट इज ऑन द कोर्ट टू डिसाइड जुडिशियसली ऑन द नॉर्म्स ऑफ लॉ ऑफ एविडेंस वेदर दिस डॉक्यूमेंट प्रूव द फैक्ट्स ऑर नॉट। सो दिस केस इस एक नॉर्म को सेटल करता है, बाकी और बहुत सारी चीजें हैं जो आपको बहुत ध्यान से पढ़नी है, उसके बाद आपको ये चैप्टर बहुत ज्यादा क्लियर समझ में आएगा। प्रोडक्शन ऑफ डॉक्यूमेंट, ये हम डॉक्यूमेंट्री एविडेंस के टाइम पर भी दोबारा लेके जाएंगे। प्रोडक्शन ऑफ ए डॉक्यूमेंट, एडमिसिबिलिटी ऑफ ए डॉक्यूमेंट एंड प्रूफ ऑफ सच डॉक्यूमेंट, प्रूफ ऑफ फैक्ट्स ऑन द बेसिस ऑफ सच डॉक्यूमेंट, दीज आर थ्री डिफरेंट थिंग्स विच डिसाइड्स द केस वेदर द फैक्ट्स हैव बीन प्रूव्ड ऑन इन द कोर्ट ऑफ लॉ टू एस्टेब्लिश द ऑनर्स ऑफ टू डिस्चार्ज द बर्डन ऑफ ऑनर्स ऑफ प्रूविंग दी। ओके, इसलिए मैंने इस केस को बताया। बेसिकली वो ये कहना चाहते थे कि अगर किसी डॉक्यूमेंट पे एग्जिबिट डाल दिया है, इट डज नॉट मीन कि वो कंक्लूसिव प्रूफ हो गया या किसी पर मार्क डला। ये देखा जाएगा कि उसकी एडमिसिबिलिटी कितनी रेलेवेंस है, किन सेक्शंस में रेलेवेंस है, और कैसे वो प्रूव करेगी फैक्ट को या नहीं। ओके, सो दैट सेक्शन 105, 104 इज रिलेटिंग टू बर्डन ऑफ प्रूफ फॉर एडमिसिबिलिटी एंड इट लेज द बर्डन ऑन द पर्सन हु क्लेम्स द एडमिसिबिलिटी एंड ही हैज टू प्रूव व्हाई इट शुड बी एडमिसिबल। इफ इट इज नॉट एडमिसिबल अदरवाइज डायरेक्ट एविडेंस शुड कम, बट यू से नो दिस डॉक्यूमेंट कैन नॉट बी प्रूव और दिस एविडेंस कैन नॉट बी प्रूव, देन यू हैव टू प्रूव द डॉक्यूमेंट वॉज लॉस्ट डिस्ट्रॉयड और द पर्सन वॉज डेड और नॉट। नाउ वी विल कम टू 105, इट इज रिलेटिंग टू एक्सेप्शंस। प्रूविंग ऑफ प्रूफ ऑफ facts that the case falls within exceptions. Okay, exceptions are being laid in
आईपीसी सेक्शन 76 to 106। 96 से 106 तक तो सेल्फ डिफेंस है, ओके। 76 से 195 तक डिफरेंट काइंड ऑफ एक्सेप्शन, मुझे समझ में नहीं आ रहा था, आई वॉज नॉट एबल टू अंडरस्टैंड द नेचर ऑफ एक्ट, आई वॉज डूइंग माइनर फिजिकल और मेंटल कैपेसिटी लैकिंग द पर्टिकुलर नॉलेज कंसेंट और पर्टिकुलर फैक्ट्स टू बी अंडरस्टूड। बच्चा है, इसमें एक एक्सेप्शन हमें जरूर याद रखनी है, 7 साल से कम वाला बच्चा ऑफेंसेज के परव्यू से बाहर, 7 से 12 तक का बच्चा। आई थिंक दीज मैथ्स टर्म्स आर नोन, 0 से 7 तक, 7 से 12 तक, बिकॉज हिज माइंड इज नॉट मैच्योर टू अंडरस्टैंड द नेचर ऑफ इट। हमें ऑफेंस प्रूव करने के लिए एक्ट चाहिए और माइंड चाहिए। एक्टस रियस मेंस रियस, काम किया है, ऑफेंस किया है और एप्रोप्रिएट माइंड के साथ किया। इम्प्रॉपर नॉलेज नहीं थी, प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग नहीं थी फैक्ट की, जो हो रहा है मिस्टेकन ऑफ फैक्ट था। मैंने सोचा कि ये बकरी है, जब मैंने इसे मारा अपने बचने के लिए, या बकरा है, पता चला ये तो कपड़े पहने हुए था, बकरे का इंसान था। बकरे को, बकरा को या भेड़िया को मारने लगे अब बचने के लिए, और पता चला कि भेड़िए की खाल में इंसान था, रामलीला के मैदान में भेड़िया बना हुआ था, या किसी भी ग्राउंड पे मिस्टेक फैक्ट। हम इंटॉक्सिकेशन इतना ज्यादा डॉप, इतना ज्यादा हो गया कि हमारा माइंड ही काम नहीं कर रहा है, कि वही देख रहा है कि जो बैठा ही इंसान है। दीज फैक्ट्स आर टू बी प्रूव्ड बाय द पर्सन हु क्लेम्स, दिस सेक्शन सेज ओनली दिस। 105 वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन, इस पर भी जुडिशरी में काफी क्वेश्चन आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। इफ यू टेक द प्ली ऑफ फॉलिंग ऑफ योर केस विद इन द एक्सेप्शंस, देन यू हैव टू प्रूव दैट इट इज फॉलिंग इन द एक्सेप्शंस, यू हैव टू प्रूव सच फैक्ट दैट इट इज फॉलिंग इन द एक्सेप्शंस। नाउ वी विल गो फॉर 106, ए फैक्ट विच इज स्पेसिफिकली इन द नॉलेज ऑफ ए पर्टिकुलर पर्सन, स्पेसिफिकली इन द नॉलेज ऑफ एक्ट, इन द नॉलेज ऑफ ए पर्टिकुलर पर्सन, देन हु इज टू प्रूव इट, ओके, इसकी नॉलेज में। वेरी सिंपल, इसमें कुछ टेक्निकलिटी है ही नहीं, और इस पर कुछ ज्यादा पूछा भी नहीं जाता। ऐसा बहुत रेयर ही होता है क्रिमिनल में भी, सिविल में भी। अगर सिविल में हम ये कहते हैं ये फैक्ट इसकी नॉलेज में था, तो भी प्रोड्यूस द एफिडेविट ऑफ दैट पर्सन और द पर्सन फॉर द एविडेंस, तो इट डोंट मैटर मच। सबसे बड़ी इसके आगे जो जाती 103 और 106 के बीच में कोई कंपेटिबिलिटी नहीं है, डिफरेंस की भी बात नहीं है। जहाँ दो चीज़ों की कंपेटिबिलिटी है, वहाँ हम डिफरेंस या उनकी वो करते हैं। 103 जो है वो एक उस पर्टिकुलर फैक्ट के बारे में बात कर रहे हैं, जैसे मैंने कहा मैं वहां पे था ही नहीं, ये कह रहा है कि पर्टिकुलर नॉलेज में था किसी की, अदरवाइज रेलेवेंसी नहीं होती उसकी। मैंने कहा कि ये मेरे पिताजी ने
बिल मेरे नाम लिखी और ये उसकी नॉलेज में था उस विटनेस की, तो दैट पर्सन बिकम्स इंपॉर्टेंट टू प्रूव दैट डॉक्यूमेंट. दिस इज बेसिकली रिलेटिंग टू सच डॉक्यूमेंट जहाँ विटनेसेज होते हैं और सच फैक्ट्स, मतलब मैं सिविल की बात बताई, क्रिमिनल में यहाँ एक पर्टिकुलर फैक्ट जो बर्डन जिसके पास था उसके कॉन्ट्राडिक्टरी बोल रहा है 103 में. मतलब मैं कह रहा हूं कि ए ने बी को मारा, प्रोसिक्यूशन कहता है, लेकिन बी कहता है मैं तो वहां पे था ही नहीं, तो कंप्लीटली वाइप आउट करता है उसके बर्डन. तो बर्डन शिफ्ट टू हेयर इट इज प्रूविंग ऑफ बर्डन ऑफ पर्टिकुलर फैक्ट जो उसकी नॉलेज में है किसी बंदे. ठीक है, तो दोनों चीजों में बहुत मतलब कोई डिफरेंस की जरूरत है. और ना उसमें हम वो पूछा जाता है बिकॉज दोनों अलग अलग एस्पेक्ट है. हाँ, कभी भी कोई डाउट हो बेटा, कोई पर्टिकुलर केस आए उसमें केस लॉ में आपको लगे कि इन चीजों पर कोई कमेंट हुआ है, देखिए सिविल लॉ ना बहुत ही क्लासिक है, क्रिमिनल में हम बहुत पढ़ पढ़ के बहुत समाप्त होते, क्रिमिनल लॉ में ज्यादा टेक्निकलिटी नहीं है. सिविल लॉ में एक ही डिग्री पास होती है सिविल, जैसे ए डी जे उस डिग्री को उन्हीं लॉ और फैक्ट्स पर रिवर्स कर देता है, उन्हीं लॉ और फैक्ट्स पर हाई कोर्ट में वो रिवर्स हो जाता है और उन्हीं लॉ एंड फैक्ट्स पर वो सुप्रीम कोर्ट में रिवर्स. जब मैं प्रॉपर्टी लॉ पर लेक्चर दूंगी बहुत सारी टेक्निकलिटी, सिविल लॉ बहुत डिफिकल्ट एरिया है, इसीलिए कहते हैं अरे वो सिविल लॉयर है बहुत सीनियर बैंक एंड कमाल है उसका. सिविल का ट्रायल इज नॉट ईजी, हालांकि सिविल लॉ मेरे हिसाब से सबसे आसान होना चाहिए, क्योंकि सीपीसी में पहले सेक्शन दे रखे हैं कैसे कैसे करो, उसको सपोर्ट करने के लिए पूरा प्रोसीजर दे रखा है, ऑर्डर्स वहां क्या रखा है पार्टीज, इधर पार्टीज के लिए अलग से ऑर्डर, एक एक चीज एक एक अक्षर लिखा हुआ है, कहाँ जाओ कैसे पेपर पेश करो, कितनी पार्टियां होंगी, पार्टी कब ऐड होगी, डॉक्यूमेंट कैसे एडमिट डिनाई होगा, इश्यूज कैसे फ्रेम होंगे, उसके बाद पूरा का पूरा प्रोसीजर इन लेनी ऑर्डर्स एंड रूल्स. क्रिमिनल में इतनी क्लैरिटी नहीं है, पर क्रिमिनल ट्रायल में एक सबसे बड़ी बात क्या है, क्रिमिनल ट्रायल में प्रोसिक्यूशन से पहले इन्वेस्टिगेशन वाला जो होता है ना रिले रेस, वो काफी काम कर देता है. सिविल में ऐसी कोई इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी नहीं है जो फैक्ट्स को प्रूव कर, एक एजेंसी ने ऑलरेडी एक एक फैक्ट को और एक एक मटेरियल को कलेक्ट किया होता है फ्रॉम दी फील्ड, बट सिविल में पार्टीज क्लेम दे प्रोड्यूस एंड दे असर्ट एंड दे डिनाई बाय वे ऑफ एफिडेविट, और बड़े सफाई से एफिडेविट के ऊपर एक और एफिडेविट दे देंगे. 340 की प्रोसीडिंग सीआरपीसी में दी है, बट हाउ मच इट इज बी, सो सिविल लॉ एंड सिविल प्रोसीजर इज स्लाइटली डिफिकल्ट बिकॉज वहां आपके पास एक बेस वर्क नहीं किया हुआ किसी भी फैक्ट्स का, लेकिन क्रिमिनल में बेस वर्क ऑलरेडी डन बाय दी फील्ड ऑफिसर्स, इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर्स, इंक्वायरी ऑफिसर्स, तो वहां थोड़ा सा आसान हो जाता है मामला, और वहां जो गवाह है मौके के वो पुलिस वाले ऑलरेडी एक बेस वर्क बना के लाए हैं. यहाँ क्या है, लीडिंग साइन, गवाह आए, एफिडेविट दिया, क्रॉस किया, क्लियर. बट और बड़ी ब्यूटी क्या है सिविल ट्रायल में, ऑनेस्ट इज ऑन दी पार्टी हु असर्ट, भाई ठीक है मेरा नंबर तो तब आएगा ना, कल तो प्रूव कर दे, अगर तू ही प्रूव नहीं कर सका कि तू ऑनर है तो मुझे तो कुछ भी नहीं प्रूव करना. जो आपने प्लीड कर लिया, यू कैन नॉट गो बियॉन्ड प्लीडिंग्स, आपने जब, इसलिए सिविल के ड्राफ्टिंग इज वेरी डिफिकल्ट. अगर आपने अपने क्लाइंट से ब्रीफ ले लिया, उसकी पूरी बात को समझे बिना, उसके पूरे डॉक्यूमेंट को अंडरस्टैंड किए बिना, और आपने प्लीडिंग्स कर ली, तो इन यार कच्चे हैं, 2-3 साल की प्रैक्टिस है, प्लीडिंग्स कर ली, डिफेंस आ गया, रेप्लिकेशन में दो आपके पास एक बहुत बढ़िया उपाय है, बिकॉज आप रेप्लिकेशन इज ऑल्सो
treated as pleadings. Law settled हो चुका है, replication would also be treated as pleading. But बहुत मुश्किल मामला है, pleadings plus replication, nothing else, उसके बाद जा ही नहीं सकते. क्रिमिनल में आप 3 लेवल में जाओगे, बोलोगे गवाह ले आओ. वो मिस्टर ए भी था मौके पर जो छत से देख रहा था, पर डर के मारे बताया नहीं उसने. या कोर्ट में गवाही के दौरान ही गवाह ने कह दिया कि मैं वहां गया तो संतोष ने मुझे बताया कि वहां पे लड़ाई हो रही है और तुम आ जाओ. इसका मतलब संतोष भी वहां पे था, तो फिर संतोष को बुला लेगी कोर्ट. ओके, तो लेकिन सिविल में ये सब नहीं चलेगा. अगर आपने प्लीडिंग्स में जो डाल दिया, प्लीडिंग्स के बाहर जाओगे तो उस एविडेंस को एडमिसिबल ही नहीं करेंगे बियॉन्ड प्लीडिंग. तो वेरी डिफिकल्ट एरिया ऑफ लॉ, दैट इज सिविल लॉ. अब नाउ अब हम आएंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, 107 और 108. इसमें थोड़ा थोड़ा सा ध्यान से समझना है. 107 कहता है, अभी नहीं बोलो बेटे, बर्डन ऑफ प्रूफिंग द डेथ. और 8 कहता है बर्डन ऑफ प्रूविंग द फैक्ट दैट ए इज अलाइव. अब आप कहोगे ना क्या पता क्या भैया जो डेड है वो लाइव नहीं है. अलग अलग सेक्शन बनाने की क्या जरूरत है, इसमें 30 साल और इसमें 7 साल, बड़ा गड़बड़ घोटाला. नहीं, बर्डन भी शिफ्ट हो रहा. इसीलिए जो इंटरप्रेटर्स हैं वो 108 को 107 का एक्सेप्शन कहते हैं. एक बंदे को प्रूव करना है दैट दी पर्सन इज डेड. मैं पहले पढ़ दूंगी बस अच्छे से, फिर आपको अच्छा लगेगा. बर्डन ऑफ प्रूविंग डेथ ऑफ पर्सन नोन टू हैव बीन अलाइव विद इन 13. नोन टू हैव बीन अलाइव, प्रूव हमें क्या करना है, दैट पर्सन इज डेड. मैडम बोलती है कि मिस्टर एक्स इज डेड. यहां से 3 आवाजें आती हैं, नोन टू अलाइव विद इन 30 ईयर्स. हमने तो 30 साल के अंदर अंदर उसको सुना है कि वो जिंदा है. साथ कहता है, अब किसको प्रूव करना है ये बात, वेन क्वेश्चन इज वेदर ए पर्सन इज अलाइव और डेड, बिग क्वेश्चन मार्क इज डेड और अलाइव. हमारे पास इशू है डेड और अलाइव. एक बंदे की बिल है, दूसरा क्लेम करता ऑन दी बेसिस ऑफ बिल दी प्रॉपर्टी. प्लीडिंग्स में जवाब आता है वो तो जिंदा. क्वेश्चन डिस्प्यूट अराइजेज वेदर दी वेदर मिक्सचर एक्स इज डेड और अलाइव, दिस इज द इशू. अब बर्डन किस पर जाएगा, व्हेन देयर इज अ सिचुएशन दैट इट इज ही इज नोन टू बी अलाइव विद इन 30 ईयर्स. इट इज शोन एंड इट इज शोन दैट ही वॉज अलाइव विद इन 30 ईयर्स, देन बर्डन ऑफ प्रूविंग दैट ही इज डेड इज ऑन द पर्सन हु अफर्म्स. बात वही असर्ट करने वाला, बर्डन ऑफ प्रूफ वुड बी ऑन ए हु अफर्म्स that he is dead. एक बंदा क्लेम कर रहा है डेथ के बेसिस पर बिल से प्रॉपर्टी, कहानी वही है 101 वाली, प्रूफ उसी को करना है कि पर्सन इज डेड. लेकिन
जवाब आ रहा है कि ही वॉज नोन टू बी अलाइव विद इन 30 ईयर्स, तो यहां पीरियड 30 ईयर्स का, जो ये कह रहे हैं कि ही वॉज नोन, 30 साल से हम ये सुनते आ रहे हैं कि वो तो जिंदा, तो भैया तुम प्रूफ करो, इतनी सारी भीड़ कह रही है 30 साल से वो सुनने में आ रहा है कि वो तो जिंदा है, फलानी जगह पे रहता है, तो तुम प्रूफ करो, यानी कि अब तुम्हें डेथ सर्टिफिकेट से प्रूफ करना है। मैं अभी हम 7 पे आएंगे, 107-108 की बात कर रहे हैं, अभी हम इसलिए डिफरेंस लेके जा रहे हैं कि प्रॉब्लम कहाँ आती है इसमें, राइट। 107 कहता है कि हमें क्या प्रूव करना है, क्वेश्चन क्या है कि वो डेड और अलाइव, क्लेम क्या है दैट ही इज डेड, दिस फैक्ट के बेसिस पर समथिंग इज क्लेम्ड, ओके, इशू अराइजेज वेदर डेड और अलाइव, द कंटेंशन इज दैट ही वॉज नोन टू बी अलाइव विद इन 30, ओके। अब 108 कहते थे, मैं पहले 108 पढ़ लेती हूँ, फिर आपका क्वेश्चन हम समझेंगे और बताएंगे। 108 क्या कहता है, बर्डन ऑफ प्रूविंग दैट पर्सन इज अलाइव। अब एक बंदा क्लेम करता है कि पर्सन इज अलाइव, दिस इज क्लेम, असर्शन, असर्ट्स, ठीक है, हु हैज नॉट बीन हर्ड ऑफ फॉर 7 ईयर्स, जिंदा है लेकिन 7 साल से सुना नहीं गया उसके बारे में कुछ भी, नॉट हर्ड ऑफ, सात साल से किसी को पता नहीं है उसके बारे में। क्वेश्चन उठता है कि क्या वो अलाइव है, प्रोवाइडेड दैट व्हेन द क्वेश्चन इज वेदर ए मैन इज डेड और अलाइव, क्वेश्चन वही है क्योंकि डिस्प्यूट हो गया ना, एंड इज प्रूव्ड दैट ही हैज नॉट बीन हर्ड ऑफ 7 ईयर्स by those who would naturally have heard of him if he had been alive, the burden of proving that he is alive shifted to the person who affirms it. इसने क्लेम किया है, ए ने क्लेम्स, और बी कहता है कि जितने भी लोग जो उसके साथ हो सकते थे, उसके रिलेटिव्स, उसके व्यक्ति, उसके जहाँ भी पॉसिबिलिटीज थी, वहाँ सुना नहीं गया कि वो है, किसी के कांटेक्ट में कभी नहीं आया 7 साल तक, तो इसे ये प्रूव करना पड़ेगा कि वो जिंदा है। लेकिन अगर ये क्लेम कर रहा है कि वो मर गया, तो 30 साल वाली थ्योरी चलेगी, क्योंकि डेथ के बाद क्लेम्स जो हैं वो शिफ्ट हो जाएंगे, किसी का राइट क्रिएट हो जाएगा। लेकिन अगर वो अलाइव है, इससे इश्यूज डिसाइड होंगे। तो अगर मैं ये कह रही हूं कि मिस्टर ए अलाइव है, तो मैं ये प्रूव कर दूंगी कि वो 7 साल तक सुना बेशक नहीं गया, बट वो जिंदा, मुझे प्रूव कर दूंगा, या तो उसको फोटो से दिखा देंगे, देखो चल रहा है, जा रहा है, इटली में रहता है या इंग्लैंड में रहता है। तो यहां 7 साल का इसलिए लगाया है कि डज नॉट अफेक्ट एनी गाइड, वो जिंदा है, ये तो फैक्ट है जो प्रूव करना है। इसे एक्सेप्शन क्यों मानते हैं, इसकी डेथ क्रिएट्स ए राइट। अगर हम ये अज्यूम कर लें कि वो बंदा मर गया, तो उसकी प्रॉपर्टी तो गई मिस्टर बी के पास, बाद में पता चला जिंदा था, इसलिए 30 साल की वो डाली है बाउंड, 30 साल ये बिग पीरियड। 7 साल तक कोई बंदा गायब रह सकता है, नहीं भी मिल सकता है, ये हो सकता है, पर अलाइव होने के लिए कोई दिक्कत नहीं, अलाइव प्रूव करना है तो इट्स ओके, 7 साल तक नहीं सुना गया लेकिन वो जिंदा है तो प्रूव कर दो। लेकिन अगर तुम मर गया क्लेम कर रहे हो, देन यू हैव टू प्रूव कि वो 30 साल तक, कोई दूसरा जो क्लेम कर रहा है कि वो अलाइव है, 30 साल तक वो सुना गया कि वो जिंदा, वो 7 साल में मत जाओ। इशू अगर वो ये है कि वो बंदा क्लेम कर रहा है कि वो डेड है, और बी कह रहा है कि मैंने 30-25 साल पहले मिला हूं उसे, तो ए को प्रूव करना होगा कि वो डेड है,
वो उसका डेथ सर्टिफिकेट लाएगा, उसका अग्निक्रिया हुई है या उसको दबाया गया है, हाँ वो प्रूफ करेगा। तो प्रूफ जो है उसके ऊपर वो बहुत ज्यादा बढ़ गया, बिकॉज ऑन द बेसिस ऑफ डेथ ही इज क्लेमिंग समथिंग। लेकिन अगर वो कह रहा है वो जिंदा है तो 7 साल ही जोके, अगर कोई कह रहा है 7 साल से नहीं सुना गया तो ठीक है तुम प्रूफ कर दो जिंदा है, नहीं यही तो कमाल है, यही समझना है सिर्फ। प्रिजम्पशन ऑफ डेथ नहीं क्रिएट होगी और प्रिजम्पशन ऑफ डेथ विल नॉट प्रूव हिज डेथ। सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट है, यहां भी कमेंट्री में भी दी हुई है, और सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट को उसको ध्यान से पढ़िए। प्रिजम्पशन, प्रिज्यूम्ड टू बी डेथ, प्रिज्यूम विल नॉट प्रूव, यहां प्रिजम्पशन प्रूफ नहीं है, वहां उसे प्रूफ देना होगा जहां ये सुना गया है कि वो 30 साल में सुना गया था। क्लियर? तो ये 108 वैसे एक्सेप्शन है 107 की इंटरप्रिटेशन के द्वारा, क्योंकि अगर 7 साल तक वो नहीं सुना गया और हमें ये प्रूफ करना है कि वो अलाइव है और हम प्रूफ नहीं कर सके तो वी मे प्रोज्यूम डेथ ही इज डेड, वी फेल, हु असर्ट्स एंड डज नॉट प्रूव फेल्स, बट इट क्रिएट्स ए प्रिजम्पशन दैट ही इज प्रिज्यूम्ड टू बी डेड। मान लीजिए अगर किसी को राइट क्लेम हो गया या किसी को राइट असर्ट भी हो गया तो वो सब्जेक्ट टू दैट ही इज नॉट कमिंग बैक टू क्लेम, ये प्रिजम्पशन नहीं है। पहले वाला सेक्शन जो है देखिए, नहीं इसको एक्सेप्शन माना गया है एक इंटरप्रिटेशन एक उसके द्वारा, प्रिजम्पशन नहीं है बेटे। फर्स्ट सेक्शन इज सब्सटेंटिव टू प्रूफ दैट ही इज डेड, मतलब सिर्फ आप इस चीज को इस ढंग से समझो कि जब हम डेथ क्लेम कर रहे हैं किसी तो वी आर असर्टिंग सर्टेन राइट, समझने की कोशिश करो। विल है और मैं अकेला क्लेम कर रहा हूँ कि ये जो विल है उसकी मेरे को विक्विस्ट हो गई है प्रॉपर्टी, बंदा मर तो मेरे ऊपर ये बर्डन कितना हैवी है अगर किसी ने ये कहा कि 30 साल में वो मिला है मेरे 30 साल का पीरियड। लेकिन 108 में ये है प्रिज्यूम्ड टू बी डेड इफ यू आर नॉट प्रूविंग दैट ही इज अलाइव, बर्डन तुम पे है, 7 साल में देखा नहीं गया तुम कहते हो जिंदा है, तुम प्रूव नहीं कर सकते जिंदा, प्रिज्यूम टू बी डेड बट इट डज नॉट क्रिएट एनी सब्सटेंटिव राइट इन फेवर ऑफ एनीबॉडी बिकॉज इट इज जस्ट अ प्रिजम्पशन। इसके ऊपर जो एक लॉ है एक केस है उसको आप ध्यान से पढ़िएगा, LIC ऑफ इंडिया वर्सेज अनुराधा 2004 का है, उसमें ये इन चीजों को थोड़ा सा डिफरेंस करके बताया हुआ है कि क्यों ये हमने दो अलग अलग सेक्शन बनाए हैं और उसको क्यों हम एक्सेप्शन में डालते हैं। इस चीज पर नहीं जाओ, कोर्ट बिलीव करेगी वो जिंदा है नहीं, दोनों चीजें अलग हैं। आपका क्लेम है पहले 107 में कि वो बंदा मर गया, यस टू प्रूव इट, नो दैट ही इज डेड। 7 में 8 में अगर वो 7 साल तक नहीं भी सुना गया तो यू हैव टू प्रूव दैट ही इज अलाइव, और अगर आप प्रूव नहीं कर सके कि वो अलाइव है, तुम उसे लाके नहीं दिखा सके या तुमने उसकी पिक्चर नहीं दिखाई या तुमने नहीं बताया वो वहां पे है, तो इट वुड बी प्रिज्यूम्ड दैट ही इज डेड, इट इज नॉट क्रिएटिंग एनी राइट। तो आप इस सेक्शन इसको पढ़ोगे तो आपको थोड़ा सा क्लियर होगी प्रॉपर्टी। तो जहाँ राइट क्रिएट होना है वहाँ कोर्ट्स आर वेरी कॉन्शियस, एविडेंस एक्ट इज वेरी कॉन्शियस, डेथ के बाद राइट क्रिएट होना, अलाइव होने के बाद कोई राइट नहीं क्रिएट होना। जैसे मर्डर के केस में है किसी का मर्डर, ये कि उसने उसका मर्डर कर दिया तो वो तो वैसे भी बियॉन्ड रीजनेबल डाउट प्रूव करना है कि उसकी बॉडी नहीं मिली और हम क्लेम कर रहे हैं कि अलाइव है, तो वो क्रिमिनल में इस तरह के सेक्शंस पर नहीं जाते बिकॉज दे हैव टू प्रूव इट बियॉन्ड रीजनेबल डाउट। अब हम आएंगे 109 पर, मैं आपको 109 मैं प्रिजम्पशन से पहले 111A पर जाने से पहले मैं स्टॉप करूंगी इस लेक्चर को, क्योंकि प्रिजम्पशंस का चैप्टर 111 से 114 तक का बहुत हमें डिटेल में समझना पड़ेगा।
उस समय हम आपको 107 और 108 की ये थोड़ी सी बताएंगे। हम 111 तक पहुंचेंगे और आगे का 111 ए से जहाँ प्रिजम्पशन शुरू होती है वो अलग से। 109 कहता है कि रिलेशनशिप जो है किसी की पार्टनर की है, लैंडलॉर्ड टीनेंट की है, अगर कोई बंदा क्लेम कर रहा है कि वो एग्जिस्ट करती है आज भी या वो एक्सटिंग्विश हो गई है, ये वो बंदा प्रूव करेगा जो उसे क्लेम कर। तुम पार्टनर हो, लैंडलॉर्ड हो, टीनेंट हो, मान लीजिए लैंडलॉर्ड कहता है वो मेरा टीनेंट है तो लैंडलॉर्ड प्रूव करेगा, टीनेंट कहता है मैं उसका टीनेंट हूँ तो वो प्रूव करेगा, पार्टनर्स में से कोई पार्टनर कहता है मैं इसका पार्टनर हूँ तो वो प्रूव करेगा, कोई कहता है मैं इसका पार्टनर, ये इसका पार्टनर नहीं है वो प्रूव करेगा। तो इट इज वेरी सिंपल। 110 कहता है ओनरशिप, ये बहुत इम्पोर्टेंट सेक्शन है क्योंकि सिविल कोर्ट में यही सेक्शन बार बार आता है, प्रॉपर्टी राइट्स में मैं इस प्रॉपर्टी का ओनर हूं। एक बंदा जो पोजेशन में है, दूसरा ए क्लेम्स ओनरशिप बी इज इन पोजेशन, अब बी इन पोजेशन में है तो 9 ज्वेल्स ऑफ पोजेशन इज ओनरशिप, मैं तो इसमें ही रहता हूँ जी। आप उस मकान में बैठे हो या उस प्रॉपर्टी में बैठे हो तो ये माना जा रहा है तुम्हारी है या तुम अथराइज्ड हो। मिस्टर ए कम्स एंड से नो आई एम द ओनर ऑफ प्रॉपर्टी दो ही इज इन पोजेशन, ए हु असर्ट्स दैट ही इज द ओनर and if he fails then B who is in possession shall be presumed to be owner। बड़ा कमाल सिविल कोर्ट में ये जनरली एविडेंस एक्ट से माना जाता है प्रिजम्पशन के आधार पर, लेकिन इसको आम आदमी गले नहीं उठाता। भाई ठीक है मैं प्रूव नहीं कर सका मैं ऑनर हूं, पर वो थोड़ा ऑनर है, उसने प्रूव किया कि ऑनर है। इसलिए कहते हैं पोजेशन इज द 9 ज्वेल्स ऑफ ऑनरशिप, यानी 10 में से 9 नंबर मिले हुए हैं, उसको ये प्रूव करने की जरूरत नहीं मैं ऑनर हूं। बट अगर तुम प्रूव नहीं कर सके कि तुम ऑनर हो तो प्रिजम्पशन विल गो इन द फेवर ऑफ द पर्सन हु इज इन पोजेशन। लेट मी रीड इट। When the question is whether any person is the owner of anything of which he is shown to be in possession, the burden of proving that he is not the owner is on the person who affirms that he is not the owner। उसे ये प्रूव करना है कि वो ओनर नहीं है जो पोजेशन में है, तो बर्डन उस पर चला जाता है जबकि नेगेटिव है। ये एक्सेप्शन है 101 की, who asserts not the owner, जो पोजीशन में बैठा है मिस्टर ए, मिस्टर बी आता है कहता है ये तो ओनर नहीं है, पोजीशन में है बट वो ओनर नहीं, बट ये उसको प्रूव करना है जो कह रहा है ओनर नहीं, जो पोजीशन में बैठा है उसको ये प्रूव नहीं करना कि मैं ओनर हूं। ये है कमाल, इस वाले एविडेंस को नॉर्मली गले से नहीं उतरता। और एविडेंस एक्ट में इसको क्यों क्रिएट किया गया, बिकॉज ओनरशिप इज ए सब्सटेंटिव राइट एंड सब्सटेंटिव राइट हैज टू बी प्रूव्ड बियॉन्ड विद सब्सटेंटिव प्रूफ। इसलिए इस प्रोसीजरल लॉ को, एविडेंस एक्ट के लॉ को बहुत ही टेक्निकली फ्रेम किया गया है कि अगर तुम ये क्लेम कर रहे हो कि मिस्टर ए हु इज इन पोजिशन इज नॉट द ओनर, so it is a denial kind of thing, not assertion, then your claim that he is not the owner will be proved by, so burden of proof shifts on the person who says that he is not the owner, or if he is not able to prove that he is not the owner then he is presumed to be,
जो मैंने आपको बताया है। एक सौ ग्यारह में गुड फेथ में जो भी कुछ ट्रांजेक्शन की जाएगी उसमें यह माना जाएगा कि एक्टिव कॉन्फिडेंस है। इसको हम जब आईपीसी के कुछ सेक्शंस पढ़ेंगे जिसमें गुड फेथ और मैलाफाइड वाला पढ़ेंगे तब भी हम बताएंगे, क्योंकि ये क्रिमिनल और सिविल दोनों में देखा जाएगा। मैं इसको रीड करती हूँ और मुझे नहीं लगता कि इस सेक्शन में लिटरल इंटरप्रिटेशन में कोई कंफ्यूजन है। फिर भी इफ यू हैव एनी क्वेरी, वेयर देयर इज ए क्वेश्चन, ये जरूर याद रखना है एविडेंस एक्ट में इशू क्या, क्योंकि बर्डन ऑफ प्रूफ इशू पर ही डिपेंड। एज टू द गुड फेथ ऑफ ए ट्रांजेक्शन बिटवीन द पार्टीज वन ऑफ होम स्टैंड टू द अदर इन ए पोजिशन ऑफ एक्टिव कॉन्फिडेंस, द बर्डन ऑफ प्रूविंग द गुड फेथ ऑफ ट्रांजेक्शन इज ऑन द पार्टी हु इज इन ए पोजिशन ऑफ एक्टिव कॉन्फिडेंस। जो एक्टिव कॉन्फिडेंस में है वो कह रहा है कि गुड फेथ में उसने किया, जिसने एक्ट किया कॉन्फिडेंस के साथ, गुड फेथ में किया, ऑनर्स भी उसी पर है जो एक्टिव कॉन्फिडेंस में, जो उसे देख रहा है या जो जहां असर्ट हो रहा है किसी ट्रांजेक्शन का दो पार्टीज के बीच में, कि भाई हमने तो ये माना था कि ये गुड फेथ में, ये उसी को प्रूव करना होगा जो एक्टिव कॉन्फिडेंस। ये ज्यादातर बिजनेस ट्रांजेक्शंस के बीच में आता है। एक बंदे ने बेल्स ऑफ कॉटन्स परचेज की मुंबई वाले बंदे से दिल्ली में बैठकर, उसने कहा 100 बेल्स भेज दो दिल्ली, मनी वुड बी पेड ऑन डिलीवरी, बोथ आर एक्टिंग इन गुड एक्टिव कॉन्फिडेंस, डिस्प्यूट अराइज होता है कुछ भी। तो इस तरह की ट्रांजेक्शन में जहाँ दोनों पार्टी गुड फेथ में काम करते हैं और कहीं भी कोई डिस्प्यूट उठता है और क्वेश्चन उठता है एज टू द गुड फेथ ऑफ ए ट्रांजेक्शन बिटवीन द पार्टी, कि क्या वहां पर गुड फेथ था, देन उसे प्रूव करना है कि एक्टिव कॉन्फिडेंस, तुमने एक्टिव कॉन्फिडेंस की वजह से वहां भेज दिया ना ब्रेव। आगे से इसके आगे जो है 101A to 114 ये बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसमें बीच में जो आईपीसी सीआरपीसी में भी अमेंडमेंट हुआ है उसके कॉरस्पॉन्डिंग अमेंडमेंट हुए हैं एविडेंस एक्ट में, रिलेटिंग टू रेप, रिलेटिंग टू डॉरी डेथ, सर्टेन प्रिजम्पशन फॉर गिल्ट। इसमें बहुत हमें डिटेल में एक एक सेक्शन को करना है, ये प्रिजम्पशंस को हम प्रूफ मानेंगे कि नहीं मानेंगे, राइट। जैसे 103B में ऐसा प्रिजम्पशन क्रिएट कर दिया है 304B के साथ जिसमें बंदे का लाइफ इंप्रिजनमेंट और कैपिटल पनिशमेंट तक अटका हुआ है, लाइफ इंप्रिजनमेंट के टाइम। तो ऐसी सिचुएशन में प्रिजम्पशन किस हद तक बर्डन ऑफ प्रूफ को शिफ्ट कर देगी फ्रॉम प्रोसिक्यूशन टू अक्यूज्ड, सम प्रिजम्पशन हैज बीन क्रिएटेड बाय मैंडेटरी वर्ड शैल इन अगेंस्ट द अक्यूज्ड, तो क्या प्रोसिक्यूशन को बियॉन्ड रीजनेबल डाउट वाला जो बर्डन है प्रूव करने का वो शिफ्ट हो जाता है। हम इस वाले एस्पेक्ट को देखेंगे क्योंकि इसमें बहुत सारे केस लॉ जिससे इस चीज को क्लियर किया जाएगा कि जो वर्ड्स यूज है शैल शैल प्रेज्यूम। देन वी विल गो टू सेक्शन 4, राइट, एंड वी विल सी इट इन डिटेल। सो टुडे वी आर स्टॉपिंग आवर लेक्चर ऑन द बर्डन ऑफ प्रूफ। एनी क्वेरी प्लीज। तो मैं ये चाहूंगी कि आप लोग जो जो मैंने वो बताया, जो जो
हमने ध्यान से देखा है, प्लीज गो सिट एंड रीड द वर्ड्स गिवन इन दिस सेक्शंस वेरी क्लियरली बिकॉज दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन ऑफ एग्रीकल्चर. एंड इवन आफ्टर दैट देयर इज एनी क्वेरी और एनी क्वेश्चंस जो कि पहले आए हुए हैं उनसे रिलेटेड भी किसी क्वेश्चन से कोई कंफ्यूजन है तो वो भी आप. सो आज के लिए गुड नाइट.